नमस्कार दोस्तों। तो आज मैं बताने वाला ही कि अगर आपकी कार में आपको ऐसा लग रहा है कि आपकी कार झटके ले रही है और कार में पहले की तरह पावर नहीं लग रहा है, तो इस प्रॉब्लम को मिसफायर प्रॉब्लम कहते हैं। ऐसा होने का कारण यह है कि आपकी कार में जो इग्निशन केबल होती है, उसमें किसी एक में करंट नहीं आ रहा होगा, तो आपको इनको चेक करने की जरूरत है। आपका यह प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगा। ऐसे ही कार नॉलेज वाली वीडियो के लिए हमारे चैनल कारजी को सब्सक्राइब करें।